A. Yes. Where is B? B. Wow. What is this? C. Yes. Where is D? कहाँ गया D? Here. D. Where is D? Wow. Where is E? E. ये है E. हाँ. ये ले. E. Where is F? Wow. G. से आगे कर दो, इससे सीधा कर दो. G. G के G फाइंड करें G. और G G G फाइंड करें बेटा. कहीं F के आगे देखें. Very good. Yes. Good boy. Yeah. I. G नहीं, I नहीं है ये G के बाद H फिर I. ये रहे. ये क्यों मुझे दे रहे हैं? चलें. I लगाएं. J. सीधे करूं. Yes, J लगाएं. मैच करें J को. ये दे. Wow. K. क्या नहीं? Where is K? वो इसी को ऐड कर दो. Wow. Great. Where is L? मुझे कुछ भी कैंडी खा के आना हो, ठीक है? Okay. कैंडी खा के आता हूँ. खाएं. मामा कैंडी 1 2. L. Okay. L के बाद क्या आता है? Yes. चले. Where is M? Wow. कर दिया. ठीक है. चलें अब O. ये ले O. चलिए मुझे दे दें. अब O करें. चलें. O लगाएं. Where is O? O को मैच करें. O सीधा रखें. Good. P. Where is P? फाइंड करें P को. Yes. सीधा रखें. Good. Q. Yes. जल्दी से करें ना, ये Q है. Q. R. इसे नहीं है. Yes. ये भी कुछ नहीं है. Yes. R.
करें इसको, फाइंड करें, सीधा करें, सीधा, एस, टी, टी, पीटी का है, एस के साथ देखें, कहीं का है, टी, वाओ, यू, यू, you can, नो, यस, you ओके, वी, can, वो साथ है, we, वाओ, डब्ल्यू, w can, w, यस, एक्स, x can, यस, वाई, y can, वाओ, ये भी सीधा करते हैं, यस, जी,